गाइस अभी हम आए थे नौशहरा, तो नौशहरा हमें ना ये भाई ब्रिज बहुत ज़्यादा अच्छी लगी, बहुत मज़ा आया भाई। हमें याद है, मैं अभी रील वगैरह भी बनवाई है। तो ये बहुत शॉर्टकट रास्ता है। तो अभी हम निकल रहे अपने घर के लिए। तो भाई आगे क्या हो गया? वो